أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم یہ آیت کریمہ کل ہم نے شروع کی تھی, تھوڑا سا اس کا مفہوم رہ گیا تھا, دوبارہ دہرا لیتے ہیں اس کو. یا ایھا الرسول لا یحزنک الذین, اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, لا یحزنک الذین یسارعون, نہ غم میں ڈالے آپ کو وہ لوگ جو جلدی کرتے ہیں کفر میں, من الذین قالوا آمنا بافواہہم, ان لوگوں میں سے جنہوں نے کہا کہ ہم ایمان لائے اپنے منہ کے ساتھ, جنہوں نے اپنے منہ کے ساتھ یہ بات کہی کہ ہم ایمان لائے, ولم تؤمن قلوبهم, اور ان کے دل ایمان نہیں لائے. تو اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ منافق لوگ جو کفر میں جلدی کرتے ہیں اور منہ سے ایمان کے دعوے کرتے ہیں اور دل میں ان کے ایمان نہیں ہے, تو یہ جو لوگ کفر میں جلدی کرتے ہیں اور منافقت کرتے ہیں, تو ان کا یہ رویہ آپ کو غم میں مبتلا نہ کرے. غم میں مبتلا کیوں نہ کرے؟ کیونکہ ان کے اعمال کی وبال, ان کے اعمال کا وبال آپ پر نہیں ہے, ان کے اعمال کی سزا آپ کو نہیں ملنی. آپ کے اعمال آپ کے ساتھ ہیں, ان کے اعمال ان کے ساتھ ہیں, اور آپ نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی ہے. آپ کا کام پہنچانا تھا, آپ نے پہنچا دیا ہے, آپ کی طرف سے کوئی کمی کوتاہی نہیں ہے, اب ساری کمی کوتاہی ان کی طرف سے ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک داعی کو جو اللہ کی طرف دعوت دینے والا ہے, اسے اپنی کوشش کرنی چاہیے اور اسے اپنی بات لوگوں تک پہنچا دینی چاہیے. اگر اگلے لوگ نہ مانیں تو اس پر اس کا وبال نہیں ہے. اس پر وبال کب ہو سکتا ہے؟ جب وہ اللہ کی دعوت نہ پہنچائے, جب وہ اپنی ذمہ داری صحیح طریقے سے پوری نہ کرے, خیر خواہ نہ ہو, وہ لوگوں کو اللہ کی طرف نہ بلائے, اپنی ذات کی طرف بلائے, اس قسم کا مسئلہ ہو, پھر تو اس پر وبال ہو سکتا ہے. لیکن جب اس نے اپنی ذمہ داری بدرجہ حتم پوری کر دی ہے, اب اگلا نہیں مانتا, تو اس کی ذمہ داری داعی پر نہیں ہے. اور اسے یہ بھی پتہ لگا کہ اگر ایک کافر کفر کرتا ہے تو ہمارا کام اس کو سمجھانا ہے, اس سے ہمدردی کرنا ہے. کافر سے ہمدردی یہ ہے اس کو اسلام کی دعوت دی جائے, کافر سے ہمدردی یہ ہے اس کو آخرت میں اللہ کے عذاب سے بچنے کی دعوت دی جائے, قبر کے عذاب سے بچنے کی دعوت دی جائے. اگر وہ مان لے تو بہت اچھی بات ہے, ہماری اس کے ساتھ ہمدردی ہے. اگر وہ نہیں مانتا تو پھر اس کے کفر کے ساتھ اس کے ساتھ ہمدردی نہیں ہو سکتی. ہاں ایک ہی کام ہو سکتا ہے, اس کو دعوت دی جائے. اگر دعوت دینا ختم نہیں ہوتا, دعوت جاری رہتی ہے, لیکن دعوت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پھر بھی انسان ان کے پیچھے ہلکان ہوتا پھر, بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعض دفعہ زیادہ آپ ان پر رحم کرتے ہوئے آپ ان کے پیچھے ہلکان ہو جاتے تھے, تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو باقاعدہ تنبیہ کی, فلعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بھذا الحدیث اسفا, شاید کہ آپ اپنے آپ کو ہلا کر ڈالیں افسوس کے مارے اگر وہ قرآن پر ایمان نہیں لاتے. تو اللہ نے گویا کہ تنبیہ کی ہے آپ کو, لعلک باخع نفسک اللہ یکون مؤمنین, شاید کہ آپ اپنے آپ کو ہلا کر ڈالیں کہ یہ ایمان کیوں نہیں لا رہے. تو یہ اللہ کی طرف سے تنبیہ ہے کہ آپ کو اتنا پیچھے نہیں پڑنا چاہیے ان کے, بلکہ ان کے لیے یہ خیر خواہی ہونی چاہیے کہ ان کے لیے یہ دعوت کی کوشش باقی رہے, لیکن ان کے کفر کے ساتھ ان سے ہمدردی نہیں ہو سکتی اور ان پر افسوس بھی نہیں پھر ہو سکتا. ٹھیک ہے اگر اپنے کفر پر وہ گامزن ہیں تو ٹھیک ہے, ان کے کفر سے برات کا اظہار کرنا چاہیے, بلکہ اگر ان پر ان کے کفر کی وجہ سے اللہ کا عذاب آئے تو ان کے اوپر اللہ کے عذاب آنے پر افسوس بھی نہیں کرنا چاہیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ نے مختلف انبیاء اور ان کی قوموں کا ذکر کیا ہے, تو اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حضرت شعیب علیہ السلام کے حوالے سے, جب حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم پر اللہ کا عذاب آیا تو جب حضرت شعیب علیہ السلام نے دیکھا کہ میری قوم پر اللہ کا عذاب آ گیا ہے, تو حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا میں تو اپنی قوم پر افسوس بھی نہیں کرتا. الذین کذبوا شعیبا کلم یغنو فیہا الذین کذبوا فتولى عنہم وقال یا قوم لقد ابلغتکم رسالات ربی ونصحت لکم. جب حضرت شعیب علیہ السلام نے دیکھا کہ میری قوم پر اللہ کا عذاب آ گیا ہے تو اپنی قوم سے منہ موڑ لیا انہوں نے, اور انہوں نے کہا اے میری قوم میں نے تو تم پر اللہ کا پیغام پہنچا دیا تھا,
ونصحت لكم, میں نے تو تمہاری خیر خواہی کر دی تھی, خیر خواہی کی انتہا کر دی تھی, تم میرے ہی در پہ ہو گئے تھے. فَكَيْفَ آسَى عَلَى قَوْمٍ كَافِرِينَ, اب میں کافر قوم پر افسوس بھی کیوں کروں, اب میں افسوس بھی نہیں کرتا کافر قوم پر. تو یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے اللہ کے رسول, اگر یہ لوگ اپنے ہمدرد نہیں ہیں, اپنی ذات کے ساتھ یہ لوگ فیر نہیں ہیں, تو آپ بھی ان پر افسوس کیوں کریں, آپ بھی ان پر غم نہ کریں. جب حضرت, ہم نے پیچھے پڑھا ابھی, جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہا کہ ہم اس بستی میں داخل ہو جائیں, اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ وہ بستی اللہ نے ہمارے لیے لکھ دی ہے, قوم داخل نہیں ہوئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام انہیں کہتے رہے اسرار کے ساتھ, 12 قبیلے اور ان کے سردار بھی بیٹھے, 10 لوگوں نے انکار کیا, 2 لوگوں نے کہا کہ ہمیں داخل ہونا چاہیے, انہوں نے پھر وہ نہ مانے, اور انہوں نے کہا نہیں نہیں ہم نے داخل نہیں ہونا ہے, موسیٰ جاؤ تم اور تمہارا رب جا کر لڑو. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے کیا فرمایا, حضرت موسیٰ نے کہا اے اللہ تعالیٰ میں تو اپنا اور اپنے بھائی کی جان کا اختیار ہے میرے پاس, ہم دونوں جا سکتے ہیں. قال ربی انی لا املک الا نفسی واخی فافرق بیننا وبین القوم الفاسقین, اے اللہ اب میرا دل اچاٹ ہو گیا اپنی قوم سے, اب مجھ میں اور میری قوم میں دوری ڈال دے. تو اللہ نے کیا فرمایا, قال فانها محرمۃ علیہم 40 سنۃ یتیہون فی الارض فلا تأس علی القوم الفاسقین, اللہ نے فرمایا یہ زمین ان پر اب حرام کر دی گئی ہے, 40 سال وہ زمین میں پریشان پھریں گے, اب آپ تو فاسق قوم پر افسوس بھی نہ کریں. تو نبی کا کام اور دائی کا کام ہوتا ہے کہ وہ خیر خواہی کرے اپنی قوم سے, اور اس کی خیر خواہی کیا ہے, دعوت دینا. دعوت دینے سے بڑھ کر وہ کیا کر سکتا ہے, وہ دعوت ہی دے سکتا ہے, بار بار دعوت دے سکتا ہے. لیکن اگر وہ کوئی قوم نہیں مانتی اور وہ اپنے جان کی خود دشمن بنی ہوئی ہے, اپنے ساتھ خود وہ خیر خواہ نہیں ہے, تو پھر اب نبی بھی پھر افسوس ہی کرتا پھر ہے اس کے پیچھے. تو اے نبی آپ غم نہ کریں ان لوگوں کے بارے میں جو کفر میں جلدی کرتے ہیں, ان لوگوں میں سے جنہوں نے اپنے منہ سے کہا کہ ہم ایمان لائے اور ان کے دل مومن نہیں تھے, یعنی منافقت انہوں نے کی, ایسے لوگوں پر آپ افسوس بھی نہ کریں. وَمِنَ الَّذِينَ هَادُوا, اور یہودیوں میں سے, سَمَّعُونَ لِلْكَذِبِ, بہت سننے والے ہیں جھوٹ کو, جھوٹ سنتے ہیں یعنی جھوٹ سنتے ہیں, جھوٹ آگے پہنچا دیتے ہیں, جھوٹ سنتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں. سماعون لقوم آخرین, بہت سننے والے ہیں اس قوم کے لیے, ایک دوسری قوم کے لیے, لم یاتو, جو آپ کے پاس نہیں آئی, دوسری قوم کے لیے جھوٹ سنتے ہیں, جو وہ خود آپ کے پاس نہیں آتے, وہ ان منافقین کے ذریعے, ان یہود کے ذریعے اس جاسوسی کا کام کرتے ہیں. یحرفون الکلیم من بعد مواضعہ, یہ تحریف کر دیتے ہیں کلمات میں, من بعد مواضعہ, ان کی اصل جگہ کے بعد, یعنی اپنی کتابوں تورات میں, یہودی اور عیسائی انجیل میں, یا یہودیوں کا ذکر ہے, تو یہ اپنی کتاب تورات میں تحریف کر دیتے ہیں. تورات میں انہوں نے کافی تحریف کر رکھی تھی, جن احکامات کو چاہتے تھے ان احکامات پر عمل کرتے تھے, جن احکامات کو نہیں چاہتے تھے چھوڑ دیتے تھے, کئی احکامات تبدیل بھی کر دیے, اپنی طرف سے کچھ چیزیں لکھ کر تورات میں شامل بھی کر دیں, لوگوں کو یہ باور کراتے تھے یہ اللہ کے احکامات ہیں, مانوی تحریف بھی کرتے تھے, لفظی تحریف بھی کرتے تھے تورات میں. یہ نص ہے قرآن کا کہ پچھلی کتابوں میں تحریف ہو چکی تھی, پچھلی کتابوں میں, اللہ کی طرف سے نص ہے, پچھلی کتابوں میں تحریف ہو چکی تھی. جب تحریف ہو چکی ہو کسی کتاب میں, اور یہ پتہ نہ ہو کہ, یا تو یہ پتہ ہو نا کہ 100 صفحے ہیں, پہلے صفحے میں تحریف ہوئی ہے, چلو پہلا صفحہ مشکوک ہو جائے گا, باقی 99 صفحے اوتھینٹک ہوں گے. لیکن جب یہ پتہ نہیں ہے کہ کہاں تحریف ہوئی ہے اور کہاں نہیں ہوئی, تو اگر یہ بات طے ہو جائے کہ اس کتاب میں تحریف ہوئی ہے اور یہ واضح نہ ہو کہ تحریف کہاں ہوئی ہے, تو پوری کتاب مشکوک ہو جاتی ہے. اب اگر یہ بات طے ہے کہ 100 صفحوں کی ایک کتاب ہے, اس میں تحریف ہے, اور یہ پتہ نہیں تحریف کہاں ہوئی ہے, لیکن یہ طے ہے اللہ نے نص بطور نص کہہ دیا تحریف ہوئی ہے اور یہود نے تحریف کی ہے, پتہ نہیں ہے کہ ان میں سے کس صفحے میں کتنی جگہ تحریف ہے, کہاں کہاں تحریف ہے, تو اس کتاب کا ایک صفحہ بھی اور ایک آیت بھی قابل قبول نہیں ہو سکتی. ہاں ہمیں ایک بات کی تعلیم دی گئی ہے, ہم اس آیت کے کسی حصے کی نہ تصدیق کریں نہ تکذیب کریں, تکذیب بھی نہ کریں, تصدیق تو اس لیے نہ کریں کہ ممکن ہے ہم کہیں کہ یہ اللہ کا حکم ہے,
तस्दीक करें, और वह अल्लाह का हुक्म ना हो तहरीफ हो चुकी हो। हमें नहीं पता तहरीफ कहाँ हुई है, तहरीफ हुई है, पूरी किताब मशकूक हो गई है, किसी एक आयत पर भी इतकाद नहीं रखा जा सकता, और किसी एक आयत का इनकार भी नहीं किया जा सकता कि हम सरी तौर पर तकजीब कर दें, क्या पता कि वो उसमें तहरीफ ना हुई हो। अल्लाह की किताब थी आखिर, अल्लाह की सच्ची किताब थी, तो ना तस्दीक हो सकती है, ना तस्दीक ना तकजीब। तस्दीक करेंगे तो क्या पता तहरीफ हो चुकी हो, तकजीब करेंगे क्या पता उसकी तहरीफ ना हुई हो, और अल्लाह का अल्लाह की तरफ से वो नाजिल कर दो। लेकिन अब इस पर इतमाद नहीं हो सकता। तौरात की बातें, इंजील की बातें बयान की जा सकती हैं लोगों के सामने कि तौरात इंजील में ये लिखा है, लेकिन दलील नहीं बनाया जा सकता। हदीस अन बनी इसराइल वला हरज, बनी इसराइल की बातें बयान कर दिया करो, हरज नहीं है, लेकिन उनकी तस्दीक और तकजीब ना किया करो, क्योंकि अल्लाह की तरफ से नस है कि तौरात में और इसी तरह इंजील में भी तहरीफ हो चुकी है। पीछे हमने पढ़ा इंजील के हवाले से भी। तो वो बदल देते थे कलिमात को उनकी जगहों से। यकूलून, वो कहते हैं, इन ऊती तुम हाजा फखुजू, अगर तुम दिए जाओ ये चीज़ तो ले लेना। ये चीज़ से मुराद तुम्हारी मनपसंद चीज़। अगर तुम्हें ये दिया जाए, कहाँ से दिया जाए, यानी तुम मोहम्मद के पास जाओ, वहाँ से फैसला करवाओ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तो तुम्हें तुम्हारे मनपसंद फैसला कर दें तो ले लेना। व इल्लम तुतहु, और अगर तुम ना दिए जाओ वो से मुराद क्या चीज़, तुम्हारी मनपसंद चीज़ अगर ना मिले, फहज़रू, तो बच जाना, छोड़ देना उसको। वमन युरिदिल्लाहु फितनतहु, और जिसे अल्लाह चाहे उसका फितना, जिसे अल्लाह फितने में मुब्तला करना चाहे, फलन तमलिक लहू मिनल्लाहि शैया, पस हरगिज़ नहीं आप भी इख्तियार रखते, ए अल्लाह के रसूल, आप भी हरगिज़ इख्तियार नहीं रखते उसके लिए अल्लाह से कुछ भी। अल्लाह जिसे फितने में मुब्तला करना चाहे, जिसे अल्लाह गुमराह करना चाहे, ए नबी, उसे तो आप भी हिदायत नहीं दे सकते। हिदायत देना आपके हाथ में नहीं, दिल तो अल्लाह के हाथ में, और अल्लाह ने उनके दिलों को फेर दिया है। वे क्यों फेर दिया है, क्या पता ये ईमान ले आते, नहीं। अल्लाह जब किसी के दिल को फेर देता है, अल्लाह असल में अलीम बिज़ाति सुदूर है। अगर ये इन्होंने ईमान लाना होता, अल्लाह इनके दिलों को फेरते ही ना। अल्लाह ने अब्दुल्ला बिन सलाम के दिल को क्यों नहीं फेरा, अल्लाह ने सैयदना सलमान फारसी के दिल को क्यों नहीं फेरा, अल्लाह ने जो लोग ईमान लाए सहाबा किराम में से उनके दिल को क्यों नहीं फेरा। तो जब अल्लाह किसी के दिल को फेर देते हैं, वो दर हकीकत ये नहीं होता कि वो ख़ुद तो ईमान लाना चाहता होता और अल्लाह उसके दिल को फेर देते हैं। अल्लाह बहुत जांच पड़ताल करके, अल्लाह को तो अंदर तक का पता है, एक बंदा ईमान नहीं लाना चाहता तो अल्लाह उसके दिल को फेर देते हैं। और ये अल्लाह का इरादा कौनिया होता है, अल्लाह का इरादा कौनिया और शरिया की तफसीली बहस पड़ चुके हैं, ये अल्लाह का इरादा कौनिया है और अल्लाह का इरादा कौनिया, ये अल्लाह का वो इख्तियार है जो अल्लाह ने इंसानों को और जिन्नों को दिया है। अब इंसान और जिन उस इख्तियार का सही इस्तेमाल करें या गलत इस्तेमाल करें, ये दोनों अल्लाह का इरादा कौनिया है। अगर वो इस इख्तियार का सही इस्तेमाल करेंगे तो ये अल्लाह का इरादा कौनिया भी होगा और अल्लाह का इरादा शरिया भी होगा, अगर वो सही इस्तेमाल करेंगे। इरादा कौनिया क्यों होगा, क्योंकि वो हो जाएगा, और शरिया क्यों होगा, क्योंकि वो सही इस्तेमाल है। और अगर वो उस इख्तियार का गलत इस्तेमाल करेंगे तो ये भी अल्लाह का इरादा कौनिया होगा, लेकिन ये अल्लाह का इरादा शरिया नहीं होगा। तो जिसे अल्लाह फितने का इरादा करे, तो ऐ नबी आप भी उसके बारे में अल्लाह से कुछ इख्तियार नहीं रखते, आप भी उसे गुमराह होने से नहीं बचा सकते, फितने से नहीं बचा सकते। उलाइकल लदीन लम युरिदिल्लाहु अन युतहिर कुलूबहुम, यही वो लोग हैं, अल्लाह ने चाहा ही नहीं कि अल्लाह उनके दिलों को पाक करें, अल्लाह ने उनके दिलों को पाक करने का इरादा ही नहीं किया। देखिए कुछ लोग हैं अल्लाह उनके दिलों को पाक करने का इरादा करते हैं, अल्लाह उनको पाक करते हैं, उनके दिलों को पाक करते हैं, और कुछ बदबخت हैं अल्लाह उनके दिलों को पाक करने का इरादा ही नहीं करते। भाई जब अल्लाह ने किसी के दिल को पाक करने का इरादा कर लिया, वो उसका दिल पाक हो गया, वो मोमिन हो गया और फिर जन्नती हो गया, और जिसको अल्लाह ने उसके दिल को पाक करने का इरादा ही नहीं किया वो काफिर हो गया, जहन्नमी हो गया। फिर जन्नत जहन्नम किस बात पर, अल्लाह ने जो दिल को पाक करने का इरादा किया है या नहीं किया, ये दर हकीकत अल्लाह अलीम बिज़ाति सुदूर है। अल्लाह ने उनके दिल का हाल देख कर ही ये फैसला किया है, अल्लाह जालिम नहीं है, कोई
हक कबूल करना चाहता हो और अल्लाह उसके उसको दिल पाक ही ना करना चाहे ऐसे नहीं होता, और कोई हक कबूल करना चाहता ही नहीं और अल्लाह ज़बरदस्ती उसके दिल को पाक कर दें ऐसे भी नहीं होता। और फिर जैसे मैं जिक्र कर रहा हूँ, ये इरादा कौनिया की बात है, ये वो जो अल्लाह ने इख्तियार दिया है उस इख्तियार का इस्तेमाल है जो इंसान ने किया है, और फिर उसके मुताबिक अल्लाह इंसान के साथ मामला फरमाते हैं। अगर एक बंदा उस इख्तियार का सही इस्तेमाल करता है तो अल्लाह ताला उसको मज़ीद हदायत देते हैं, अगर कोई बंदा उस इख्तियार का गलत इस्तेमाल करता है अल्लाह उसे मज़ीद गुमराह करते हैं। लंबी बहस है, मैंने सिर्फ उसका खुलासा बयान किया क्योंकि पहले हम इसकी तफसील से बहस कर चुके हैं इस पर। तो यही वो लोग हैं, अल्लाह ने चाहा ही नहीं कि अल्लाह उनके दिलों को पाक करे। लहुम फिद दुनिया खिज़ी, उनके लिए दुनिया में रुसवाई है। वलहुम फिल आखिरत अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए आखिरत में बहुत बड़ा अजाब है। सम्माउन लिल्कज़िब अक्कालून लिस्सुहत, बहुत सुनने वाले हैं झूठ को। अक्कालून लिस्सुहत, बहुत खाने वाले हैं हराम को, बहुत सुनने वाले हैं झूठ को। यहूदियों के अंदर झूठ आम है, बहुत ज़्यादा झूठ बोलते भी हैं और झूठ सुनते भी हैं, जासूसियाँ करते हैं, साजिशें करते हैं, झूठ सुन सुना कर आगे भी फैला देते हैं। अक्कालून लिस्सुहत, बहुत खाने वाले हैं हराम को। ये सम्माउन और अक्कालून ये मुबालगे के सीगे हैं, ऐसे ही जैसे एक होता काजिब आम झूठ बोलने वाला और एक कज़्ज़ाब बहुत झूठ बोलने वाला बड़ा कज़्ज़ाब। जो बंदा अल्लाह पे झूठ बांध दे कि अल्लाह ने मुझ पर वही भेजी है, अल्लाह ने उस पर वही ना भेजी हो, अल्लाह ने मुझे नबी बनाया है, अल्लाह ने उसे नबी ना बनाया हो, उसे कज़्ज़ाब कहते हैं। मुसैलमा कज़्ज़ाब, गुलाम अहमद कादियानी कज़्ज़ाब। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद क़यामत तक 30 के करीब बड़े कज़्ज़ाब और बड़े दज्जाल झूठे आएंगे। तो कज़्ज़ाब बहुत बड़ा झूठ बोलने वाले, मुबालगे का सीगा है। इसी तरह सामिअ सुनने वाला, तो सम्माअ बहुत सुनने वाला, अकल से आकिल खाने वाला, और अक्काल बहुत खाने वाला, और ये मुस्बत मानों में भी गाफिर माफ़ करने वाला और गफ्फार बहुत माफ़ करने वाला, राजिक रिज्क देने वाला और रज़ाक बहुत रिज्क देने वाला। तो ये मुबालगे के सीगे होते हैं। बहुत सुनने वाले हैं झूठ को, बहुत खाने वाले हैं हराम को। हराम को खाने वाले से क्या मुराद है? रिश्वतें खाने वाले, माल को बातिल तरीके से खाने वाले हराम है। जाकर हुकाम को रिश्वत दी और उनसे मनमानी का मर्जी का फैसला करवा लिया। सूद खाना, ये भी हराम को खाना है। सूद खाना भी मुराद हो सकता है, रिश्वत खाना भी मुराद हो सकता है, माल को बातिल तरीके से खाना। और यहूद के अंदर ये चीज़ बहुत आम है, उनको पैसा चाहिए, सोर्स की कोई अहमियत नहीं है, वो हलाल तरीके से आए हराम तरीके से आए, ये चीज़ यहूद के अंदर ज़्यादा है। बाकी ये चीज़ जिसके अंदर भी हो, मुसलमान के अंदर हो, वो भी अल्लाह के यहाँ काबिल मज़म्मत है, यहूद के अंदर हो, ईसाइयों के अंदर हो, अपने आप को दीनदार कहलाने वाले के अंदर हो, कि वह हराम खाए तो ये बहुत बड़ी अल्लाह की नाराज़गी का बाइस है। फ़ैन जाऊ का फ़हकुम बैनहुम औ अअरिज़ अन्हुम, बस अगर वो आपके पास आएँ तो आप फ़ैसला कर दें उनके दरमियान, औ अअरिज़ अन्हुम, या आप उनसे एराज कर लें। अगर वो आपके पास फ़ैसला करवाने के लिए आएँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी मर्ज़ी है, आप फ़ैसला करना चाहें तो फ़ैसला फ़रमा दें उनके दरमियान, और आपकी मर्ज़ी है कि आप अगर ना फ़ैसला करना चाहें, आप उनसे कह दें कि मैं तुम्हारा फ़ैसला नहीं करना चाहता, आपकी मर्ज़ी है, अल्लाह ने इख्तियार दे दिया। चाहे तो फ़ैसला कर दें उनके दरमियान, यहूद आपके पास आएंगे, चाहे तो फ़ैसला कर दें और चाहे तो आप मुंह मोड़ लें, ना फ़ैसला करें। वाइज़ अन्हुम फ़लन यज़ुर्रुक शैया, अगर आप, अल्लाह ने इख्तियार दिया, फिर अल्लाह फरमाते हैं अगर आप उनसे एराज करेंगे, फ़लन यज़ुर्रुक शैया, वो आपको नुकसान नहीं दे सकेंगे, वो आप पर ज़बरदस्ती नहीं कर सकेंगे, नहीं नहीं आप हमारा फ़ैसला ज़रूर करें, आपके पास इख्तियार है, वो आपको मजबूर नहीं कर सकते। अगर आप ना फ़ैसला करना चाहें तो वो आपको मजबूर नहीं कर सकेंगे, दुनिया की कोई ताकत आपको मजबूर नहीं कर सकेगी, आपके पास इख्तियार है, चाहे तो फ़ैसला करें चाहे तो ना करें। अगर आप नहीं करते फ़ैसला, वह आपको नुकसान नहीं पहुँचा सकते, अल्लाह आपकी हिफाजत करेंगे। वाइन हकमता, और अगर आप फ़ैसला करने का इरादा कर लें, फ़हकुम बैनहुम बिल क़िस्त, तो फ़ैसला करें उनके दरमियान इंसाफ का। देखिए ये इस्लाम की
जो इस्लाम का एक जो हुसन है कि अगर यहूद के बारे में भी फैसला करना है तो इंसाफ के साथ होगा, यानी इस मुसलमानों के बारे में तो फैसला इंसाफ से ही करना है, गैर मुस्लिम के बारे में, दुश्मन के बारे में फैसला करना है, वो भी मबनी पर इंसाफ होगा, चाहे आपका दुश्मन क्यों नहीं है। ये नहीं कि वो दुश्मन है तो आप इंसाफ के साथ फैसला ना करें, आप डंडी मार लें, जी मुझे तो हक है, उसने मेरे साथ ज्यादती की थी, मेरे साथ वो ज्यादती करता रहता है, वो तो मेरा दुश्मन है। दुश्मन के साथ भी फैसला करना होगा तो मबनी पर इंसाफ होगा। वला यजरिमन्नकुम शनआन क़ौमिन अला अल्ला तअदिलू, पीछे हमने पढ़ा कि किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें इस पर ना उभारे कि तुम अदल ना करो। इअदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़्वा, अदल करो ये तकवा के ज़्यादा करीब है। तो मद्दे मुकाबिल मुसलमान है तब भी अदल करना है, मद्दे मुकाबिल काफिर है तब भी अदल करना है, मद्दे मुकाबिल अदल की बात कहने से, हक बात कहने से आपके रिश्तेदार, आपका बाप, आपका बेटा, आपकी ज़ात को नुकसान होता है, फिर भी हक बात कहनी है। मद्दे मुकाबिल कोई अमीर है तो अमीर की इमारत आपको मजबूर न करे कि आप इंसाफ का दामन हाथ से छोड़ें, वो रिश्वत दे आपको तो आप हक बात छोड़कर गलत फैसला कर लें। मद्दे मुकाबिल कोई गरीब है, गरीब की गुर्बत आपको इस पर ना उभारे कि आप हक बात को छोड़कर आप गलत फैसला करें, ना किसी गरीब की गुर्बत की वजह से, ना किसी अमीर की इमारत की वजह से, और ना किसी रिश्तेदार की रिश्तेदारी की वजह से, और ना किसी दुश्मन की दुश्मनी की वजह से, ना किसी दोस्त की दोस्ती की वजह से। ये सारी बातें कुरान में मौजूद हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़वामीन बिलक़िस्त शुहदा लिल्लाहि वलो अला अन्फुसिकुम अविल वालिदैन वल अक़रबीन, ए ईमान वालो कूनू क़वामीन बिलक़िस्त, इंसाफ पर बहुत ज़्यादा कायम रहने वाले बन जाओ, शुहदा लिल्लाहि अल्लाह के लिए गवाही देने वाले बन जाओ, वलो अला अन्फुसिकुम अगरचे वो तुम्हारी अपनी जानों के खिलाफ ही क्यों ना हो, अविल वालिदैन वल अक़रबीन या वालिदैन और करीबी रिश्तेदारों के खिलाफ क्यों ना हो। इन यकुन गनियन अव फ़क़ीरन, अगर कोई गनी है तो उसका गिना तुम्हें बेइंसाफी ना उभारे, कोई गरीब है उसकी गुर्बत तुम्हें बेइंसाफी पर ना उभारे। इन यकुन गनियन अव फ़क़ीरन, अगर वो गनी है या फ़कीर है, फल्लाहु औला बिहिमा, अल्लाह का हक उन दोनों से ज़्यादा औला है। और अल्लाह का हक क्या है कि तुम अल्लाह के लिए गवाही दे रहे हो, तुम इंसाफ को कायम करने वाले बन जाओ। फला तत्तबिउल हवा अन तअदिलू, अदल करने में ख्वाहिश आड़े ना आए। तो यहाँ फरमाया वा इन हकम तफहकुम बैनहुम बिलक़िस्त, अगर आप फैसला फरमाएं उनके दरमियान, यहूद के दरमियान, मर्जी का फैसला नहीं करना तो ना करें, करना है तो इंसाफ के साथ करना होगा, नहीं करना तो आपको नुकसान नहीं पहुँचा सकेंगे वो। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक्सितीन, बेशक अल्लाह ताला पसंद करते हैं इंसाफ करने वालों को। वकैफ़ा युहक्किमूनका, वो कैसे आपसे फैसला करवाते हैं, अल्लाह फरमाते हैं आपके पास फैसला ला रहे हैं, फैसला लाएं, मर्ज़ी है कि आप ना फैसला करें, वो आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे, मर्ज़ी है फैसला करते हैं, फैसला करना तो इंसाफ के साथ करने का, आपने फैसला इंसाफ के साथ करना है। फिर अल्लाह फरमाते हैं, अल्लाह ताज्जुब करते हैं कि ये यहूद आपके पास इंसाफ क्यों ला रहे हैं, ये तो आपको गलत समझते हैं, समझते गलत नहीं है, समझते तो सही थे, ये आपको गलत कहते हैं मुंह से, ईमान नहीं लाते थे, तो ये आपके पास फैसला क्यों ला रहे हैं। वइंदहुमुत तौरात, हालांकि इनके पास तौरात है, फीहा हुक्मुल्लाह, जिसमें अल्लाह का हुक्म है, यानी इनका दावा तो ये है कि तौरात अल्लाह की किताब, और वाकई अल्लाह की किताब है वो, अगर जो उसमें तारीफ हो चुकी है, उसमें अभी भी अल्लाह के अहकाम मौजूद हैं, सारी किताब मुहरफ नहीं है। उनका दावा यह है कि तौरात अल्लाह की किताब है, हम तौरात को मानने वाले हैं, उनका दावा यह, आप झूठे हैं, आप नबी नहीं हैं। वो अब अल्लाह के हुक्म को छोड़कर, जो उनका अपना दावा है तौरात को छोड़कर, जिसमें वो एक हद तक हक भी जानिब भी हैं, तो वो उसको छोड़कर आपके पास क्यों आ रहे हैं, वो आपको तो झूठा कहते हैं मुँह से, आपके पास फैसला करने क्यों आ रहे हैं, वो कैसे आपको फैसल बनाते हैं, और उनके पास तौरात है जिसमें अल्लाह का हुक्म है। सुम्मा यतवल्लौना मिन बाद ज़ालिक, फिर वो फिर जाते हैं उसके बाद, असल में वो आपके पास इसलिए आ रहे हैं कि वो अपनी ही तौरात, जिसके बारे में उनका दावा है कि तौरात अल्लाह की सच्ची किताब है और हम तौरात को मानने वाले हैं, असल में तौरात को नहीं मानना चाहते, उनको पता है कि तौरात यहाँ उनके खिलाफ है, दावा उनका यह है कि तौरात अल्लाह की किताब है, अल्लाह की किताब थी, ठीक है, दावा उनका यह है कि तौरात में अल्लाह के अहकाम है, तौरात में अल्लाह के अहकाम है, अगरचे कुछ इन्होंने तारीफ भी कर दी है, एक हद तक अपने दावे में हक भी जाने में,
अब एक अल्लाह का ऐसा हुक्म है जिस हुक्म से वो मुंह मोड़ना चाहते हैं, तो वो तौरात को छोड़कर मुंह क्यों मोड़ रहे हैं? तौरात को छोड़कर आपको क्यों फैसल बना रहे हैं? इसी पता लग गया कि दाल में कुछ काला काला है। फमा उलाई के बिल मोमिनीन, और नहीं है ये लोग मोमिन। अल्लाह फरमाते हैं ये सारे इनके मुंह के दावे हैं कि तौरात अल्लाह की किताब है, हम तौरात को मानने वाले हैं। तौरात वाकई अल्लाह की किताब है, तौरात में इन्होंने तहरीफ की है। नंबर दो, ये कहते हैं हम तौरात को मानते हैं, तौरात को भी नहीं मानते। अगर तौरात को मानते होते तो ये तौरात में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात है, ये आपको अल्लाह का नबी मानते होते। अगर ये तौरात को मानते होते तो तौरात में कुरान करीम की सिफात है, ये नबी सल्लम को कुरान को ऐसे पहचानते हैं जैसे अपने बेटे को पहचानते हैं, कुरान में मौजूद है। फिर ये आपको नहीं मानते, ये हक छुपाते हैं। ये तौरात को नहीं मानते, तौरात में अल्लाह का हुक्म रजम मौजूद है और ये रजम नहीं मानते। ये जहाँ कोई मालदार आ जाए तो वहाँ रजम नहीं करते उसको। तो मैंने जिक्र किया कि ये जो आयात आयत नंबर 41, 42, 43 और अगली आयत इन्ना अंज़लना तौरात आयत नंबर 44 और उससे आगे भी, ये आयात जो हैं ये उतरी के यहूद मर्द औरत ने जिना कर लिया और वो उनके कोई मुअज़्ज़ज़ लोग थे। अब यहूद, और यही चीज़ मुश्रिकीन मक्का में भी थी, कुफार में भी थी, कि अगर कोई मालदार होता, कोई इज्जत वाला होता तो कोई सख्त सज़ा होती उनकी किताब में, तो ये उस सज़ा को छोड़कर कोई हल्की सज़ा उनको दे देते। अब तौरात के अंदर तो जिना की सज़ा रजम, पत्थर मार मार के मार दिया जाए, तो ये किसी गरीब को अगर कोई पकड़ा जाता उसे तो ये रजम कर देते थे कि अल्लाह का हुक्म है, लेकिन जहाँ कोई मालदार पकड़ा जाता तो वहाँ जी इसका मुंह काला कर दो, इसको रुसवा कर दो, गधे पे बिठा दो, ये कर दो, वो कर दो। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जब ये वाकया हुआ, अब इनके यहाँ मसला पैदा हुआ, तो अब इन्होंने कहा कि हम एक तीर से दो शिकार करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो मुंह से झूठा कहते थे, इन्होंने कहा चलो, इनका दावा ये मैं अल्लाह का नबी हूँ, चलो इनसे ही पूछते हैं कि इनके नज़दीक जिना की सज़ा क्या है। अगर तो इनके नज़दीक जिना की सज़ा कोई आसान सी हुई हमारे मतलब की तो ले लेना, कहना चलो ठीक है हम मोहम्मद की बात मान रहे हैं, मोहम्मद भी तो दावा करते हैं मैं अल्लाह का नबी हूँ, तो इनकी बात मान लो। और अगर तुम्हें ये कोई और बात कहें, कोई और बात क्या मतलब, यानी वही रजम का हुक्म जो तौरात का है जो तुम्हारे मतलब के मुताबिक नहीं है, फिर छोड़ देना। वइल्लम तुतहू फहज़रू से मुराद ये है जो पिछली आयत में इन उती तुम हाजा फ़खुज़ूहू, अगर तुम्हें ये तुम दिए जाओ ये चीज़ से मुराद तुम्हारी मनपसंद चीज़ कि रुसवा किया जाए, गधे पे सवार किया जाए, अगर ये कहें तो ले लेना, तुम्हारा मतलब भी पूरा हो जाएगा और तुम कह देना कि इनका भी दावा ये है कि ये अल्लाह के नबी हैं। असल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मौजज़ात भी थे, अल्लाह की तरफ से मौजज़ात भी पेश करते थे और बहुत सी बातें भी आपकी सच्ची साबित हुई। अब वो कहते भी थे आप अल्लाह के नबी, झुठलाते भी थे और कई जगहों पर वो हारे भी हुए थे। तो उन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फैसला करवा लेते हैं तो दो फ़ायदे हो जाएंगे हमें, अगर रजम के अलावा सज़ा हुई तो मान लेंगे, रजम के अलावा सज़ा ना हुई, कोई और रजम की सज़ा हुई तो फिर नहीं मानेंगे, पहले हम कौन सा मानते हैं। तो मैं जिक्र कर रहा था कि ये आयात उन यहूद के बारे में उतरी हैं कि जिनके मर्द औरत ने जिना कर लिया था, उन्होंने कहा कि अगर हम तौरात के मुताबिक अमल करें तो उनके लिए रजम है, लेकिन वो मुअज़्ज़ज़ लोग हैं तो रजम नहीं करना उनको, तो मोहम्मद से फैसला करवा लो, अगर वो कोई हल्की सज़ा हुई तो मान लेना और कहना कि देखो मोहम्मद ने भी यही बात ही कही है, और अगर वो तुम्हारे खिलाफ बात करें, रजम की बात करें, तो फिर छोड़ देना। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ नबी आपकी मर्ज़ी, आप चाहें तो फ़ैसला करें इनका, चाहे तो फ़ैसला ना करें, अगर आप फ़ैसला ना करें तो या आपको मजबूर नहीं कर सकते, और अगर आपने फ़ैसला करना है तो फ़ैसला आपने इंसाफ के साथ करना है। फिर तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ैसला किया और आपने फ़ैसला यही किया कि रजम किया जाए। जब बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो आए, उन्होंने कहा कि हमारे मर्द औरत ने जिना किया, हम फैसला आपके पास लाएँ, आप फैसला कर दें। तो नबी सल्लम ने फरमाया तुम्हारी किताब में क्या फ़ैसला? उन्होंने कहा हमारी किताब में तो ये है कि गधे पर सवार किया जाए और रुसवा किया जाए। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम कहने लगे झूठ बोलते हैं, इनकी किताब में तो रजम है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किताब लेकर आओ अपनी, तो वो तो रात लेके आए
अब उन्होंने तो रात को पढ़ना शुरू किया तो रजम के हुक्म पर हाथ रख के आगे से पढ़ना शुरू कर, आगे पीछे से पढ़ना शुरू कर दिया, यानी इतने दीदा दलेर थे अल्लाह माफ़ करे कि आमने सामने हक को छुपाते थे। रजम की आयत पर अंगूठा रखकर आगे पीछे से पढ़ना शुरू कर दिया। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन सलाम कहते हैं कि जहाँ हाथ रखे वह हाथ उठाओ, नीचे रजम का हुक्म है, तो वहाँ वो रजम की आयत मौजूद थी। तो अब बहुत शर्मिंदा हुए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उनको रजम किया, रजम करने का हुक्म दिया। इंसाफ के साथ आपने फ़ैसला फरमाया, और ये तौरात में भी यही फ़ैसला था और यही फ़ैसला इस्लाम का भी है शादीशुदा जानी हो तो। और फिर अल्लाह ने तअज्जुब किया है कि देखो कि आपको ये सच्चा नहीं कहते, फिर आपके पास फ़ैसला लेकर आए हैं, और अपनी तौरात को सच्चा कहते हैं और तौरात में अल्लाह का हुक्म मौजूद है इनके मुताबिक, तो ये नहीं मानते। तो ये लोग असल में मोमिन नहीं हैं, ये तौरात को भी नहीं सही मानते। बाज़ मुफस्सिरीन कहते हैं कि इन आयात का शान नज़ूल एक और वाक़िया है। बाज़ ने ये शान नज़ूल बयान किया है रजम वाला, बाज़ ने शान नज़ूल बयान किया है कि यहूद के तीन कबीले थे आपको पता है मदीना मुनव्वरा में। एक कबीले का नाम बनू कैनुका, दूसरे कबीले का नाम बनू नज़ीर, तीसरे कबीले का नाम बनू कुरैज़ा। तो ये जो बनू नज़ीर और बनू कुरैज़ा, बनू नज़ीर ये कबीला अपने आप को बड़ा मुतकब्बिर और बड़ी शान वाला समझता था। बनू कुरैज़ा को ये लोग छोटे दर्जे के यहूदी ख्याल करते थे, बनू कुरैज़ा को। अब दियत का हुक्म, किसास का हुक्म तो हम इस्लाम में भी है और पीछे से भी चला आ रहा है। तो नबी सल्लम के आने से पहले जब यहूद से आपस में कोई कत्ल हो जाता, इनमें आपस में भी इख्तलाफ हो जाता, या ये यहूद के मुख्तलिफ कबाइल जो अंसार के कबाइल थे औस और खजरज, उनके साथ मिले हुए थे, उनके साथ लड़ने की वजह से किसी का कोई कत्ल हो जाता। कुछ कबाइल औस के साथ थे, कुछ कबाइल खजरज के साथ थे। जो औस के साथ थे, अगर खजरज वालों की तरफ से कोई कत्ल हो जाता तो उनके हलीफ कुछ कबीले थे, कुछ कबीले वो औस के हलीफ थे। अब उनको दियत देनी पड़ती। बनू नज़ीर की जब दियत दी जाती तो वो 100 ऊँट दी जाती। जब बनू कुरैज़ा का कोई कत्ल हो जाता तो उसकी दियत 50 ऊँट देते थे, कहते थे कि ये छोटे दर्जे के लोग हैं, हमारा बड़ा दर्जा है। जैसे आज भी दुनिया को जो है बाद लोगों ने वो कुछ थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, उनकी जान माल की कोई अहमियत नहीं है, जानवरों की तरह, जानवरों से भी बदतर। और कुछ लोग जो हैं वो अपने आप कहते हैं जी हम लोग बड़े अहम हैं, उनके यहाँ कोई जानवर भी मारा जाए तो वो अहम है मुसलमानों के यहाँ। तो बहरहाल तो यहूद के अंदर ही उन्होंने ये तबकाती तकसीम कर रखी थी। बनू नज़ीर का कोई मारा जाए तो उसकी दियत 100 ऊँट है, बनू कुरैज़ा का मारा जाए तो उसकी दियत 50 ऊँट है। अब जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और आपने इंसाफ की बात की तो बनू कुरैज़ा जो है वो आपके पास अपना मसला लेकर आ गए कि ये बनू नज़ीर जो हैं ये बड़ा बनते हैं और ये पूरी दियत लेते हैं जब इनका मारा जाए, जब हमारा मारा जाए तो पूरी दियत नहीं देते। तो बाद ये ख्याल ये है कि ये आयात इस दियत के मसले में उतरी हैं। तो बहरहाल ये भी शान नज़ूल हो सकता है और वो ज़िना वाला भी शान नज़ूल हो सकता है, दोनों शान नज़ूल हो सकते हैं। इन्ना अनज़लना तौरात फ़ीहा हुदा व नूर, अल्लाह फरमाते हैं बेशक हमने तौरात नाजिल की थी जिसमें हिदायत और नूर था। तौरात भी अल्लाह की किताब थी, जिस तरह कुरान अल्लाह की किताब है, तौरात भी अल्लाह का कलाम, इंजील भी अल्लाह का कलाम। जब तौरात नाजिल हुई उस वक़्त तौरात वो उसमें काफ़ी शाफी अहकाम थे उस ज़माने के लिए, उस कौम के लिए, क्योंकि तौरात एक ज़माने के लिए थी, एक कौम के लिए थी, पूरी दुनिया के लिए नहीं थी। इंजील भी जिस ज़माने में नाजिल हुई, जिस कौम के लिए नाजिल हुई, उस ज़माने के लिए इंजील भी एक कामिल किताब थी और उसमें हिदायत और नूर था। कुरान जब उतरा है उस वक़्त एक तो तौरात इंजील में तहरीफ हो चुकी थी,
नंबर दो, अगर तहरीफ ना भी होती तुरात इंजील में तो कुरान उतरने के बाद तुरात इंजील की हैसियत नहीं रहती। अगर तुरात इंजील असल भी होते, अगर ये तुरात इंजील में तहरीफ हो चुकी है, लेकिन एक बात याद रखिए, तहरीफ होने के बावजूद तुरात इंजील असलन अल्लाह की किताबें हैं, उनका ये स्टेटस कि वो अल्लाह की किताबें हैं, उनका मकाम बरकरार है, लेकिन उन पर अमल करना अब मुमकिन नहीं है कुरान उतरने के बाद कई वजूहात से। एक वजह तो यह है कि तौरात इंजील में तहरीफ हो चुकी है, ये बात अल्लाह ने भी बतौर नस फरमाई है और ये बात यहूद नसारा भी मानते हैं, उन्हें भी ये तस्लीम है कि तौरात इंजील में तहरीफ हो चुकी है। जब तहरीफ हो चुकी है तो अब इस्तदलाल कहाँ से किया जाए। अगर बिलफर्ज तौरात इंजील में तहरीफ ना भी होती तो कुरान के आने के बाद तौरात और इंजील की वो हैसियत और वो स्टेटस नहीं है जो कुरान का है, और इसमें कोई तौरात इंजील की तौहीन नहीं है, इसलिए कि तौरात इंजील ये नाकिस किताबें थीं पूरी दुनिया के हवाले से, और ता क़यामत अगर हाकिम बनना है किसी किताब ने और किसी किताब पर अमल होना, तौरात इंजील में ये सलाहियत नहीं थी, अगर वो असल किताबें भी होती नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, कि वो रहती दुनिया के लिए और वह तमाम इंसानियत के लिए वो रहबरी का काम करें, वो महदूद ज़माने के लिए महदूद कौम के लिए, तो उनमें हिदायत और नूर था और हर किस्म की तफसील थी। तौरात इंजील में मैं जिक्र कर रहा हूँ आपसे कि उनमें हिदायत भी था, उनमें नूर भी था, हिदायत भी थी नूर भी था, और उनमें अपने दौर के और अपने जिन लोगों के लिए वो उतरी थी उनमें उनके सारे मसाइल का हल था। तौरात के बारे में कुरान में मौजूद है, अल्लाह ताला हज़रत मूसा वक़तबना लहू फ़िल अलवाह मिन कुल्ली शैइन मौइज़ातन व तफ़सीलन लिकुल्ली शैइन, अल्लाह फरमाते हैं हमने मूसा अलैहिस्सलाम के लिए तौरात में हर चीज़ की तफसील दे दी थी, हर मसले का हल दे दिया था, लेकिन वो हर मसले का हल यानी हज़रत मूसा की कौम के लिए हर मसले का हल था, हज़रत मूसा के दौर के लिए हर मसले का हल था। और इस बात की दलील क्या है? इस बात की दलील कि कुरान आने के बाद, कुरान अब नासिख है तौरात इंजील के भी, अब कुरान के सामने तौरात इंजील की भी हैसियत नहीं, जैसे सूरज के सामने सितारे, उनकी अपनी हैसियत है लेकिन सितारों की हैसियत नहीं रहती सितारों की रोशनी की, सूरज के सामने चाँद के सामने। कुरान कहता है कि यहूद व नसारा को दीन का एक हिस्सा दिया गया था, यहूद व नसारा पर दीन मुकम्मल नहीं हुआ था। कुरान में मौजूद अलम तरा इल्लज़ीन ऊतू नसीबम मिनल किताब, बाज़ जगह पर तो अल्लाह ने अहले किताब को अहले किताब कहा है कि वो किताब वाले हैं, और बाज़ जगह पर अल्लाह ने अहले किताब को के बारे में कहा है उन्हें किताब का एक हिस्सा मिला था, यानी असल तौरात और असल इंजील भी वो किताब का एक हिस्सा थे, वो पूरी शरीयत नहीं है रहती दुनिया के लिए और तमाम लोगों के लिए। ये हैसियत सिर्फ कुरान को हासिल है, कुरान रहती दुनिया के लिए और तमाम इंसानियत के लिए हिदायत की किताब है, तौरात इंजील असल भी हों उनमें यह सलाहियत नहीं है। कुरान करीम में कई मकाम पर तौरात इंजील को किताब का हिस्सा करार दिया गया, और आपको पता है कि यहूद ने कहा था कि आपके कुरान में एक ऐसी आयत है, अगर ये आयत हमारी किताब में उतर आती है मुझे ईद बना लेते, सही बुखारी की हदीस है। तो हज़रत उमर के सामने ये बात हुई, हज़रत उमर ने फरमाया कि मुझे पता है कि वो आयत किस दिन उतरी, तो वो आयत अरफा के दिन जुमे की रात उतरी थी, जुमे के दिन और ईद की रात उतरी थी। तो गोया कि अलयौम अकमलतु लकुम दीनकुम, इस किस्म की आयत तौरात इंजील में नहीं है, गोया कि तौरात इंजील में अल्लाह ने दीन मुकम्मल ही नहीं किया। दीन मुकम्मल तो तब होना था जब कोई ऐसी किताब उतरे जो कामिल हो, तौरात इंजील कामिल नहीं थी, अपने दौर के एतबार से कामिल थी, रहती दुनिया के लिए कामिल नहीं थी। इसके अलावा हदीस मुबारका में आता है कि तौरात इंजील छोड़ें, अगर नबी सल्लम के बाद कोई नबी भी आ जाए आपके दौर में, तौरात इंजील छोड़ें, साहिब तौरात साहिब इंजील मूसा और ईसा भी आ जाएं, तो हज़रत मूसा और ईसा को जन्नत में जाने के लिए, दुनिया और आखिरत में कामयाब होने के लिए आपकी पैरवी करना पड़ती है। यानी बजाय इसके कि लोग हज़रत मूसा और हज़रत ईसा की पैरवी करें, अगर हज़रत मूसा और ईसा आ जाएं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में और लोग हज़रत मूसा और हज़रत ईसा की पैरवी करें, तो इससे निजात मुमकिन नहीं है। हज़रत मूसा हज़रत ईसा नबी के दौर में आ जाएं तो उनको नबी की पैरवी से उनकी निजात मुमकिन है। हदीसे मुबारक है, अगर मूसा तुम्हारे दरमियान आ जाएं तो उन्हें मेरी इतिबा के बगैर चारा नहीं होगा। तो जब मूसा
अगर आ जाएं तो वो नबी की इताअत किए बगैर वो दुनिया और आखिर में कामयाब नहीं हो सकते। तो तौरात और इंजील अगर असल भी मौजूद हों कुरान की मौजूदगी में, तो तौरात और इंजील पर कैसे अमल हो सकता है? हज़रत उमर तौरात पढ़ रहे थे नबी वसल्लम की मौजूदगी में, आपका चेहरा गुस्से से सुरख हो रहा था, तो उस मौके पर आपने ये बात फरमाई थी। तो तौरात और इंजील में तारीफ़ हो चुकी है, तारीफ़ ना भी हो वो नाकिस किताबें हैं रहती दुनिया के लिए और पूरी इंसानियत के अतबार से वो नाकिस किताबें हैं, वो कामिल किताबें नहीं हैं। कुरान कामिल किताब है और तौरात और इंजील में तारीफ़ भी हो चुकी है, और हज़रत ईसा आएंगे क़ुर्ब क़यामत तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार बन के आएंगे। और ये भी कुरान करीम में मौजूद है कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी नबी के दौर में आ जाएँ तो उस नबी को अपनी नबूवत छोड़कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करना ज़रूरी है, ये भी कुरान में मौजूद है। तो इतने दलाइल मौजूद हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने के बाद पिछली शरीयतें मंसूख हो गई हैं, पिछली किताबें मंसूख हो गई हैं, अब अगर कोई हुक्म है तो वो कुरान ही है। चलें, वक्त ख़त्म हो गया है, बाकी इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे आयत नंबर 44 को दोबारा। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।